स्टार्ट है। ओके, हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग पूरी मस्ती कर रहे हैं और देखिए हम लोग कितना एंजॉय कर रहे हैं बॉनफायर के साथ में, अंताक्षरी के साथ में। पूरी लेडीज गैंग पूरी मस्ती से गाने चल रहे हैं। मुझे तेरी मोहब्बत का सहारा मिल गया होता, नहीं आता किनारा मिल गया होता। सहारा होता। आज के बाद तेरी गलियों में आएंगे सनम। सच अ ब्यूटीफुल प्लेस। तेरी गलियों में ना रखेंगे कदम।